गाइस ये वीडियो देखकर आपका दिल दहल जाएगा। दरअसल ये घटना है वेनेजुला का, जहां 100 साल में अब तक का सबसे बड़ा भूकंप आया है। 30 जून को वेनेजुला में 2 बार भूकंप आया था। इसमें पहली बार का मैग्नीट्यूड था 7.2, दूसरी बार का मैग्नीट्यूड था 7.5। 30 जून की रात वेनेजुला के लिए सबसे बुरी रात बन गया, क्योंकि उस दिन वेनेजुला में नेशनल हॉलीडे था और मैक्सिमम लोग घर के अंदर ही थे। और अभी तक की रिपोर्ट में ये कंफर्म हो चुका है कि 1000 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है और 5000 से ज्यादा लोग घायल हैं। लेकिन कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा दावा किया जा रहा है कि वेनेजुला में इस घटना के चलते लगभग 1 लाख से ज्यादा लोगों की मारे जाने की संभावना है, क्योंकि यहाँ पूरी की पूरी बिल्डिंग कोलैप्स कर गई। एयरपोर्ट्स और मेट्रो को बंद कर दिया गया ताकि भूकंप के चलते यहाँ कोई एक्सप्लोजिव ना हो जाए। और अभी तक वेनेजुला में नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर किया जा चुका है। तो आपका क्या ओपिनियन है इस चीज पे कमेंट में जरूर बताना और ऐसी इन्फॉर्मेशनल वीडियो के लिए हमें फॉलो जरूर कर लेना।